तो हम सब पर वो पहाड़ ना टूटते, वो अजाब नाजिल ना होते जिसकी वजह से हम सब ने एक दूसरे को और अपने घर वालों को खो दिया। लेकिन बुरा वक्त बता के थोड़ा ही आता है कि तैयार हो जाओ, मैं आ रहा हूँ। होनी को कोई नहीं टाल सकता, वो तो होकर ही रहती है। हमारे गांव से कुछ फासले पर एक नदी बहती थी जिसके आसपास बेशुमार टीले थे। हम तीनों अक्सर वहां जाकर बैठ जाते। वहां की आबो हवा हमारे ज़हनों पर बड़ा अच्छा असर डालती। वहां की खामोशी बड़ी अच्छी लगती। आसपास सरसों के खेत बड़े भले लगते थे और कई घंटों वहां बैठकर हम मुस्तकबिल के मंसूबे बनाते कि अगर ऐसा हो जाए तो क्या बात है, कहीं से ढेर सारी दौलत हाथ लग जाए तो हमारे वारे न्यारे हो जाएंगे। हम सारी दौलत आपस में बांट लेंगे, ये लेंगे वो लेंगे, ऐसा करेंगे वैसा करेंगे। गर्ज हम तीनों वहां बैठकर कोई ना कोई ख्याली पुलाव पकाते रहते और मन ही मन में खुश होते रहते, किसी शेख चिल्ली की तरह। आनंद ठंडी आह भर कर कहता, यार वो शेखर कितना खुश नसीब है, हर महीने अपने पिता के साथ मुंबई शहर जाता है और वहाँ खूब घूमता फिरता है। इस दफा बता रहा था कि पिताजी तो अपने एक दोस्त के दफ्तर में मसरूफ थे और मैं अकेला थिएटर देखने चला गया। वहाँ मेरा एक दोस्त बन गया और मुझे कहने लगा, अरे यार ये थिएटर वेटर में तो कुछ मज़ा नहीं है, यहाँ से कुछ दूर एक बाजार है, वहाँ बहुत कुछ है देखने को। एक बार जो वहाँ जाता है वहीं का होकर रह जाता है। इसमें ढेर सारी अप्सराएं हैं जो रात को जलवागर होती हैं और लोगों के होश उड़ा देती हैं। अच्छा, आरिफ ने हैरानी से आनंद की तरफ देखते हुए कहा। तो मैं भी दिलचस्पी से आनंद की तरफ देखने लगा। हाँ, आनंद ने मुस्कुराते हुए आरिफ की तरफ देखा और कहने लगा, शेखर ने उस लड़के को कहा कि क्या वो उसे वहाँ ले जा सकता है। तो उस लोंडे ने कहा, हाँ चलो चलते हैं, और वो दोनों उस बाजार में चले गए। शेखर बता रहा था कि मैं तो उस बाजार में जाकर हैरान हो गया। वहाँ तो मंजर ही कुछ और था। रईस और नवाब लोग अपनी अपनी बगियों और मोटर कारों पर वहां आ जा रहे थे। एक मेले का समा था। लोग हाथों में फूलों के हार और पान लिए खड़े थे। वहां खाने पीने की दुकानें और बीड़ी सिगरेट पान की दुकान भी सजी हुई थी। वो लोंडा उसे एक घर में ले गया जहां एक बड़ी उम्र की औरत ने बड़ी आवभगत की। पहले पान खाने को दिया और फिर बीड़ी जला कर दी। शेखर बता रहा था कि वो उसके दोस्त को जानती थी, तभी उससे बड़ा घुल मिलकर बोल रही थी। फिर उस लोंडे ने मेरा तारुफ कराते हुए कहा, आरती भाई ये मेरा नया दोस्त है, माधोपुर गांव से आया है घूमने फिरने। तो मैंने इससे कहा, भला यहाँ से ज्यादा भी कोई खूबसूरत जगह हो सकती है पूरे मुंबई में घूमने फिरने के लिए। तो आरती बाई ने हंसते हुए मेरी तरफ देखा और आंख दबा कर बोली, नहीं इससे ज्यादा अच्छी जगह तो हो ही नहीं सकती। और फिर उसने एक आदमी को इशारा किया और फिर वो अंदर कमरे में चला गया और फिर थोड़ी देर बाद एक नहायत ही खूबसूरत लड़की को लेकर उस कमरे में आ गया। शेखर बता रहा था कि हाय आनंद, क्या बताऊं कि वो कितनी सुंदर थी, किसी अप्सरा की तरह। पहले तो उसने मुस्कुराकर हमें देखा और फिर हाथ जोड़कर प्रणाम किया और फिर अपनी मधुर आवाज में बोली कि क्या सुनेंगे आप। मैंने कहा जो कुछ भी। तो वो हंसते हुए बैठ गई। वहाँ कुछ साजिंदे भी बैठे थे। उन्होंने कोई धुन छेड़ दी और जब उसने गाना शुरू किया तो आनंद, यार मैं तो उसकी लोचदार आवाज़ में ही खो गया। ऐसी आवाज़ मैंने कभी नहीं सुनी थी। मैं कितनी देर उसकी आवाज़ के जादू में गुम हो गया। फिर मैंने देखा मेरा दोस्त जो मुझे वहाँ लेकर गया था, उसने कुछ पैसे निकाल कर उस लड़की के आगे रख दिए और मैंने भी उसकी देखा देखी जेब में से सारे पैसे निकाल के उसके सामने रख दिए, जो उसने बड़ी अदा के साथ उठा लिए और गाना ख़त्म करके कहने लगी, आप हमें अच्छे लगे। ओए यार आनंद, मैं तुझे क्या बताऊं, उस वक्त मैं किन हवाओं में उड़ रहा था। किसी लड़की के मुंह से अपनी तारीफ सुनकर मैं तो पागल ही हो गया था। मेरा मन तो ये कर रहा था कि अपना आप बेचकर उस हसीना पर वार दूं। वो तो ये कहकर चली गई मगर मेरा चैन करार सब कुछ ले गई। अब तो दिन बहुत मुश्किल से गुजर रहे हैं कि कब पिताजी मुंबई जाएंगे और कब उस हसीना का दीदार नसीब होगा। आनंद ये बातें बड़े मज़े ले लेकर सुना रहा था और हम दोनों हैरत से बुत बने बैठे उसका मुंह तक रहे थे। क्या ऐश और मज़े हैं शहरों में, और एक हम हैं जो इस गांव में पल कर जवान हो गए, ना दुनिया देखी और ना ही कोई ऐश या मज़े किए। हम तीनों को उस वक्त वो शेखर बहुत खुश नसीब लग रहा था जो कम से कम अपने बाप के साथ जाकर थिएटर तो देख आता है और तो और किसी जवान लड़की का गीत भी सुन आया है और उसका दीदार भी कर आया है। जाहिर है हम भी जवान थे, जज्बात तो हर इंसान में होते हैं। वैसे भी हमारे गांव में ज़्यादातर औरतें और लड़कियां पर्दा करती थी। बहुत कम थी जो पर्दे के बगैर निकलती थी और उनमें कुछ तादाद हिंदू धर्म की औरतों की थी जो पर्दा किए बगैर गाँव में घूमती थीं। लेकिन हम में तब भी इतनी शर्मो हया थी कि मजाल है किसी को आंख भर कर भी देख लें, बस मन ही मन में कोई सूरत सजाए अपना वक्त गुजार लेते थे।
यार आनंद, क्या हम वहाँ नहीं जा सकते? आरिफ ने मुतजस्सिस लहजे में पूछा तो आनंद ने गहरी सांस लेते हुए कहा, काश हम भी वहाँ जा सकते, मगर क्या करूँ, मेरे बस में कुछ भी नहीं। सारी दौलत और पैसा तो पिताजी ने अपनी तिजोरी में बंद किया हुआ है, और तिजोरी के ऊपर वो ऐसे बैठे रहते हैं जैसे सांप किसी खजाने की रखवाली करता है। सोते वक्त भी तिजोरी की चाबी अपने हाथ से बांध कर रखते हैं, और नींद के तो इतने कच्चे हैं कि कमरे में दबे पांव कोई बिल्ली भी पास से गुजर जाए तो फौरन से पहले जाग जाते हैं। उसकी इस बात पे हम दोनों खिलखिला कर हंस पड़े। हमें हंसता देखकर वो खुद भी हंस पड़ा और बोला, तो और क्या, मेरी माँ और बहनें भी पिताजी की इन हरकतों की वजह से चिढ़ती हैं, मगर क्या करें, पिताजी तो पिताजी ठहरे, ना खुद ज्यादा खर्चा करते हैं ना किसी और को खर्चने के लिए ज्यादा देते हैं। पता नहीं इतनी धन दौलत का वो करेंगे क्या। इंसान ये सारी दौलत अपनी औलाद के लिए ही तो कमाता है, मगर मेरे पिताश्री का तो विचार ही अलग है। आनंद ने गहरी सांस लेते हुए कहा तो मैंने उसके शाने पे हाथ मारते हुए कहा, कोई बात नहीं यार, कोई ना कोई बंदोबस्त हो ही जाएगा। एक दिन हम भी थिएटर देखने जाएंगे, उस रंगीन बाजार में ज़रूर जाकर किसी अप्सरा का गाना सुनेंगे, अय्याशी करेंगे, घूमेंगे फिरेंगे। बस कर दे अफजल खान, ये सब बाग मत दिखा यार, तकलीफ होती है। हम गरीब थे, गरीब हैं और गरीब ही रहेंगे। ये ऐशो इशरत हमारे नसीब में नहीं। हम सिर्फ अपने गांव में ही घूम फिर सकते हैं या घर वालों से बेइज्जत हो सकते हैं। अय्याशी तो एक तरफ, हम अपने लिए तो क्या, अपने घर वालों के लिए एक जोड़ा कपड़ा भी नहीं खरीद सकते। आरिफ ने गमगीन लहजे में कहा तो आनंद गुस्से में खड़े होते हुए बोला, बस बहुत हो गया। लानत है मुझ पर कि मैं एक अमीर बाप का बेटा हूँ और मैं अपने दोस्तों के लिए कुछ नहीं कर सकता। मैं आज अपने बाप से दो टोक बात करूँगा कि अगर आपने मुझे पैसे ना दिए तो मैं ये घर छोड़कर कहीं दूर चला जाऊँगा। हम दोनों ने हैरत से उसकी तरफ देखा और मैं जल्दी से खड़ा हो गया। पागल ना बन आनंद, ये कोई तरीका नहीं बाप से बात करने का। आरिफ तो पागल है। शेखर की बातें सुनकर जज्बाती हो गया है। हम तीनों एक दूसरे से बेहद प्यार करते हैं, गली कूचों में खेल के जवान हुए हैं, दुख में हमेशा एक दूसरे के काम आए हैं और आगे भी आएंगे। मगर ये भी तो सोचो कि आज तक हम तीनों ने कौन सा अपने घर वालों को कोई सुख दिया है या ऐसा काम किया है जिनसे उनको कोई खुशी मिली हो। हम अपनी आवारगी से उन लोगों को मजीद तकलीफ नहीं दे सकते, लिहाजा तू कोई ऐसा काम नहीं करेगा। हाँ आनंद, मैं वक्ती तौर पर थोड़ा जज्बाती हो गया था। अफजल ठीक कहता है, हम तीनों तो वैसे ही गांव में नखट्टू मशहूर हैं और हम नहीं चाहते तू हम दोनों की वजह से अपने बाप के सामने खड़ा हो। हमारी बातों का असर आनंद पर हो गया था और वो चुपचाप टीले पर बैठ गया और थोड़ी देर बाद बोला, यार मुझे वाकई दुख होता है कि मैं तुम्हारे किसी काम नहीं आ सका। काश मैं भी किसी गरीब के घर जन्म लेता तो आज मैं भी तुम लोगों की तरह सब्र कर लेता। ये सच है कि हम तीनों में बहुत प्यार था, एक दूसरे के लिए जान भी दे सकते थे। हम नखट्टू और आवारागर ज़रूर थे, मगर ये भी सच था कि हम कोई गलत काम नहीं कर सकते थे, कोई चोरी चकारी का सोच भी नहीं सकते थे। हालांकि आनंद ने कई दफ़ा ऐसा मंसूबा भी बनाया था और कुछ नहीं तो वो अपनी माँ का सोने का मंगलसूत्र ही चुरा ले, मगर मैंने और आरिफ ने हमेशा उसे इस काम से बाज रहने के लिए कहा था और आनंद हमारी बात मान भी लेता था। वक्त गुजरता गया और हम तीनों हमेशा की तरह ख्याली पुलाव ही बनाते रहे और फिर वो वक्त आ ही गया जहाँ से हमारी तबाही का आगाज शुरू हुआ। हम तीनों नदी के किनारे टीलों पर बैठे खुश गपियों में मसरूफ थे कि हमने टीले के पीछे से एक लड़की को नदी के किनारे की तरफ जाते देखा। हम हैरत से उसकी तरफ देखने लगे जबकि वो हम तीनों से बेनियाज चलते हुए किनारे की तरफ बढ़ रही थी। उसने जोगियों वाले लिबास के रंग की साड़ी बांधी हुई थी, गले में बेशुमार काले रंग की मालाएं थीं, माथे पर लाल रंग की बिंदिया चमक रही थी, बाल गहरे सियाह और इतने लंबे थे जैसे धरती पर साया किए हों। जिस्म भी बेहद मुतनासिब और खूबसूरत था और फिर वो हमारे पास से चलते हुए ऐसे गुजर गई जैसे हमारी मौजूदगी का उसे इल्म ही ना हो। हम बुत बने उसे देख रहे थे। मैंने होश संभालने से लेकर अब तक ऐसी खूबसूरत लड़की ना देखी थी। मैं तो उसके वजूद में पूरी तरह गुम हो गया था। मेरे बाकी दोस्तों का भी शायद यही हाल था। यार ये अपने गांव की तो नहीं लगती। आनंद ने एकदम वो सारा शहर तोड़ दिया जिसमें हम गुम थे। हाँ, आरिफ ने भी चौंकते हुए कहा, हाँ यार।